जब मैं चांस मारने के लायक हो गया तो हमारे उस्ताद ने हमें हंसते हंसते अलविदा किया था और हमसे एक बात जरूर कहा था हमारे उस्ताद ने कि चेला, आज तेरे को मैं एक ऑपरेटर बनाकर निकाला, इसका कभी तू फायदा न उठाना, न जाने तेरे पास भी कई सारे हेल्पर आएंगे और वो भी तेरे जैसा ही गरीब घर का ही बच्चा होंगे। ऐसा तू उससे काम न करवाना कि वो 10 दिन में ही भाग जाए। तो हमने भी उस्ताद से हंसते हंसते जवाब देकर वहाँ से अलविदा लिया था कि उस्ताद जी, यह आपका हेल्पर जितना ट्रेन हुआ ना, जैसे आपके गोद में बैठ कर सिखाया ना, जितना आपने भाई का जैसा प्यार किया ना, वैसा ही मैं कसम खाता हूँ कि उसे भी उस तरह ही प्यार दूंगा और उसे भी ऐसा ही सिखाऊंगा कि आपका सर और ऊंचा हो जाए। कभी झुकने नहीं दूंगा आपका सर उस्ताद जी, आपका चेला इसका